काल समुद्र को माछ धरिबा को जीवेनी मत्स्यजीवी एथिने प्रभावित हेबे 50,000 परिवार लोके। सरकार डीजेल सब्सिडी प्रदान परिवर्ते माछधरा बंदर मध्यरे मिलुथिबा डीजेल खुचरा बजार परिवर्ते फिशिंग हार्बरे बल्क इंडस्ट्रियल मूल्य लागू करा जिबा फलरे 40 टंका अधिक रे किनिबा को बाध्य करा जाउछि। वर्षरे विभिन्न समय रे कटकणा सांगको शिल्प संस्थार निर्गत विषाक्त वर्ज्य जल प्रभाव रे प्रदूषित होई पड़िलानी समुद्र पानी। माछ वंश उपकूलरू लोप पाइबाको बसिथिबा बेले अन्यपटे अनुसंगिक सामग्रीर अहेतुक मूल्य वृद्धि सांगको डीजेलर मूल्य वृद्धि मत्स्यजीवींक मेरुदंड भांगी देइछि। अन्य राज्यगुड़िकरे राज्य सरकारଙ୍କ तरफରୁ मत्स्यजीवी मानक डीजेल सब्सिडी प्रदान करा जाउथिबा बेले जातीय स्तर रे ख्याति संपन्न पारादीप माछधरा बंदरर मत्स्यजीवी माने एथिरु वंचित होइछन्ति। माछ धरिबा पई माइल माइल दूरको माछ धरिबाकु जाई क्षतिर सम्मुखीन हेउथिबा मत्स्यजीवी और मत्स्य शिल्प आज बुड़ीबाकु बसिछि, जाहाकु नै आज ओडिशा सामुद्रिक मत्स्य उत्पादक संघ तरफରୁ प्रेसमीट रे उभय राज्य और केंद्र सरकारଙ୍କୁ निवेदन करिबा सहित क्षोभर सहित कृषि क्षेत्र भली मत्स्यजीवी मानकु डीजेल सब्सिडी प्रदान करिबा एवं फिशिंग हार्बर रे रहिथिबा आउटलेट माध्यमरे साधारण खुचरा दर रे डीजेल जोगाण करा जिबा सहित सामुद्रिक मत्स्य क्षेत्र को कृषि क्षेत्रर सुविधा और सुरक्षा प्रदान करिबारे जदि सरकार टालटुल नीति अवलंबन करंती तेबे अनिर्दिष्ट काल पई पारादीपरु समुद्ररु माछ धरिबाकु वर्जन करिबाकु चेतावनी दिया जाइछि। प्रतिनिधि मानकु स्वागत और अभिनंदन आउ समस्ते आम संघ को आसिया पई की बहुत बहुत धन्यवाद। आज गोटे गुरुत्वपूर्ण डिक्लेरेशन आम दवा जाऊँ ओम्फा तरफ आमर 29/9/2026 मसीह आमर साधारण सभा होता जो साधारण सभा निष्पत्ति होता जे जो आगामी सीजन जोटा कि जून 15 तारिख रु आरंभ होगा जाऊँगी से जून 15 तारिख रु कौन भेसेल आमर मेकानाइज्ड बोट हो मोटराइज्ड क्राफ्ट हो पारादीप मछधरा बंदर रु कहीं भी फिशिंग करने जीवनी माने हूँ जे आमे जाई परिबुनी। तार समस्या होची आपण देखुथिबे हमर जो डीजेल क्राइसिस उपरिची जोटा को मत्स्यजीवी मानकु ऑल ओवर इंडिया रे बल्क डीजेल कैटेगरी अंडर रे रखा जायछि, जहा फल रे कि हमकु फिशिंग हार्बर रे तेल किनाटा पड़ी जाउछि 145 टंका। 145 टंका रे तेल किनिकी डीजेल किनिकी कौनसी मत्स्यजीवी बा कौनसी फिशिंग बोट से माने लाभवान हो पारे ना। या आखिरे रखिकी आमे ए घोषणा करूछु बा आमे बाध्य होउछु जे समुद्र को जाई परिबु नाही बोली ना फिशिंग करि परिबुनी बोली। खाली ये ट्रेड तो आमे फिशिंग जीवो आमे बंचिबु करी कि नुह आम समुद्र को गले हमर बहुत बड़ इकोनॉमी आगु माने आमे मत्स्यजीवी माने गोटे बहुत बड़ इकोनॉमी रे भागीदार हो इकोनॉमी रे भारत इकोनॉमी रे जेमति कि आपण देखुथिबे गत वर्ष 2024-25 रे आम ओडिसा रु 4,700 कोटी टंकार माछ रप्तानी होता जो आम केंद्र सरकार बा राज्य सरकार 4,700 कोटी वैदेशिक मुद्रा पाई ऑल ओवर इंडिया रु पाखापाखि 60,000 कोटी टंकार माछ रप्तानी कराइतला बाहर को। तो से कि जहाँ देखा जाउछि परिस्थिति एटा आमर जानुआरी मास 2013 मसीह से तत्कालीन सरकार ये बल्क डीजेल और रिटेल डीजेल को अलगा करथिले। बल्क डीजेल को मार्केट प्राइस अंडर रखथिले जेमति कि इंटरनेशनल मार्केट रे जेतबेले क्रूड ऑयल प्राइस ता हाइक हबो सेही समय रे बल्क डीजेल कैटेगरी रो अमाउंट ता बढ़ी जिवो रेट बढ़ी जिवो। जेतबेले क्रूड ऑयल मार्केट रे इंटरनेशनल मार्केट रे प्राइस ता कमी जिवो सेतबेले प्राइस ता कमी जिवो, किंतु रिटेल प्राइस को समान समान रखथिले। सरकार ताकू देखा माने सरकार तक अंडर रे थिला। तो सही समय 2013 मसीह जनवरी मसरे जब यहाँ इम्प्लीमेंट है मत्स्यजीवी मानक बल्क डीजेल कैटेगरी अंडर रखाई से टाइम देश सारा बा राज्य सारा सबुआडे आंदोलन होता मत्स्यजीवी मैंने आंदोलन करते। तो सही समय तत्कालीन सरकार आमर वीरप्पा मोइली थिले पेट्रोलियम मिनिस्टर। तो सही समय फेब्रुआरी मास 1 तारिख फेब्रुआरी 1 2013 यहाँ केंद्र सरकार विड्र करथिला जे आमे मत्स्यजीवी माने केबे भी बल्क कैटेगरी अंडर जीवनी कहीं एमाने गोटे शिल्प नुह एटा साधारण गरीब मत्स्यजीवी। तो से आमको से टाइम 2013 मसीह विड्र कराइला, किंतु एबे आमे जानिनु एई जो मार्च मास जो युद्ध आरंभ होला सेही पीरियड रु हमर ए मार्च मास एप्रिल मास रु पुणी एगेन आमको बल्क डीजेल कैटेगरी अंडर रे रखा जायछि, जहा फल रे कि आमको फिशिंग हार्बर रे 1 लिटर डीजेल किनिया पई कि 145 टंका दवा पई पडुछि। प्रदीप प्रभात कुमार दलाईंको रिपोर्ट उत्कल मेल टीवी।